दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि आपकी जो मौसी है वो बहुत ही ज़्यादा चांडाल होती है। आइए बताता हूँ क्यों। क्योंकि दोस्तों, आप जो घर के अंदर बैठकर बात करते हैं वह बातें एक जानवर भी सुन सकता है, लेकिन आपको पता है कि वो जानवर कौन होता है? वह जानवर होता है आपकी मौसी। आपकी मौसी, जी हाँ, आपकी मौसी मतलब कि जगत मौसी बिल्ली दोस्तों। क्योंकि उसके कानों में होती हैं 32 मांसपेशियां, जो कि हमारे और आपकी बातों को बहुत दूर तक बैठकर भी सुन सकती है। इसलिए दोस्तों, हम सभी को घर के अंदर बैठकर जो भी बातें करनी बड़ी ही आराम से करनी है। इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।